चिंटू हमारा नटखट हीरो। चिंटू एकदम मस्तीखोर था, छोटा सा पर शरारतें बड्डी करता था। स्कूल में सबसे आगे नकल करने में, खाने में भी आगे पर सिर्फ मिठाई खाने में। एक बार चिंटू ने सोचा आम के पेड़ पर चढ़कर आम तोड़ेगा। ऊपर चढ़ तो गया पर नीचे उतरना भूल गया। चिंटू की गजब गलतियां। एक दिन चिंटू ने दूध गर्म करने रखा, खेलने चला गया। दूध उफान पर, चिंटू मैदान में। मम्मी ने पूछा दूध? चिंटू बोला वाह, क्रिकेट खेल रहा हूं। एक बार चिंटू ने सोचा पापा की घड्डी पहनकर हीरो बनेगा। घड्डी पहनी पर टाइम देखना भूल गया। स्कूल देर से पहुंचा, टीचर ने डांटा। गलतियों से सीख। चिंटू से हम सीखते हैं। गलतियां सब करते हैं पर गलतियों से सीखना जरूरी है। दूध गर्म करते वक्त खेलने नहीं जाते। पापा की घड्डी पहनकर टाइम देखना चाहिए। चिंटू की गलतियां हमें हंसाती हैं पर याद रखना गलतियां जीवन का हिस्सा हैं। चिंटू बनो लेकिन चिंटू जैसी मस्ती करो, पर गलतियों से सीखो। बड्ढों की सुनो, जिंदगी में आगे बढ़ो, क्योंकि चिंटू तो एक ही है।